وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم إنما شفاء العي السؤال. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اگر دین کے باتیں تم کو معلوم نہیں ہیں تو علماء سے پوچھ کر معلوم کر لو. دین کی باتیں اندازے سے نہیں کر سکتے, ایسا کر لیں گے ویسا کر لیں گے, نہیں دین کے میں ایسے نہیں کرتے. کوئی بھی بات سمجھ میں نہیں آتے, کرنا نہیں کرنا, کب کرنا, کیسا کرنا, پوچھنا, پوچھ کے اس پر عمل کرنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ صحابہ کو بھیجا اللہ کے رسول جہاد کے لیے, اور ایک آدمی کو امیر بنائے, یہ تمہارے امیر ہیں جی, ان کی بات ماننا. اچھی بات. گئے تو ایک دن ذرا وہ جو امیر صاحب تھے ان کو غصہ آ گیا. غصہ آتے بولے لکڑی لاؤ جی سب. اب امیر صاحب ہیں, کائی کو بولے معلوم نہیں, سب لکڑی لا کر جمع کریں. بولے آگ لگاؤ اسے. آگ لگائے, ایک آدمی کودو جی اس میں. اب وہ پریشان ہو گیا, اللہ یہ کیسے؟ آگ سے بچنے کے واسطے ایمان لائے جہنم کی آگ سے, اب دنیا میں جلنا کیا؟ نہیں جلے, آگ بھی ٹھنڈی ہوگی, ان کو غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا. مدینے کو آئے, آ کر بولے اللہ کے رسول ایسا ہوا. اچھا کرے جی, اگر تم آگ میں جاتے تو ہمیشہ آگ میں رہتے, جہنم کو جاتے. معلوم نہیں تو پوچھنا کیوں ایسا کرے. تو ایک بات یہ ہوئی, دوسری بات یہ ہوئی, اور ایک جہاد میں کچھ لوگ گئے. اب ایک آدمی کو سر میں مار پڑی تھی, بہت سخت مار پڑی تھی. اب رات میں وہ ناپاک ہو گیا, احتلام ہو گیا. دوستوں سے پوچھے, ساتھیوں سے, کیا بھی میں نہانا کیا بھی؟ ہاں ہاں پانی ہے نا, نہانا تمہیں. اب وہ نہائے بیچارے مر گئے. اللہ کے رسول کو معلوم ہوا قتلوہ, قتلہم اللہ. کیسا فتویٰ دیے وہ لوگ, اللہ تم کو غارت کرے, کیسا فتویٰ دیے جی؟ معلوم ہے تو پوچھنا نہیں, ایسا بول کر اللہ کے رسول بولے. تو اس لیے دین کے کام میں سوچ کر نہیں کرتے, پوچھ کر کرتے. اب پوچھنے کے لیے دو طریقہ ہے, ایک عام طور پر جو مسئلے ہوتے پوچھ لیتے, ایسا کرے تو روزہ رہتا کیا فلاں کہتے گا. بعض مسئلے ایسے رہتے ہیں پوچھنے میں ذرا شرم آتی, کون پوچھتے وہ بھی دیکھتے, اس واسطے چٹھی میں لکھ کر بھیج دیتے. اس کا کیا جواب ہے؟ تو نہیں تو کسی دوسرے کو بولتے, بھائی تمہیں ایک آدمی پوچھو, بھائی ایک آدمی ایسا ہی, انہوں کیا کرنا. ٹھیک ہے, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان تھے, بہت طاقتور تھے, شادی بھی ہو گئی تھی, لیکن ان کو شاید ایک دو تین چار بیوی رہے تو بسنے آتی تھی, ویسی طاقت تھی ان کو. ان کو اصل میں بار بار مزی نکلتی تھی, تھوڑا سفید پانی جب جوش ہوتا ہے اتنا نکلتا. انہوں کیا سمجھتے تھے, نہانا ایک دن کو سات مرتبہ آٹھ مرتبہ نہاتے تھے, نہا نہا کے تھک بھی جاتے تھے. آخر میں بولے کہ اللہ کے رسول سے پوچھنا, میں ان کا داماد ہوں, کیسا پوچھنا. اس لیے ان کے ایک دوست تھے, ان سے بولے بھائی تمہیں ذرا پوچھتے کیا مسئلہ اللہ کے رسول سے. مزی نکلی تو نہانا کیا,
तो उन्होंने जाकर पूछे, अल्लाह के रसूल एक नौजवान है, उनको मस्जिद निकलती नहाना क्या अल्लाह के रसूल? नहीं जी, वो जगह धो लेना, वजू कर लेना, वजू टूट जाता हो तज। अल्लाह कितनी तसल्ली हुई हजरत अली को। तो ऐसे होता है, तो अगर मर्द हैं तो ठीक, औरतें भी अगर हैं वो भी कोई सवाल करना चाहती हैं लिखकर भेजेंगी, इंशाल्लाह उसका भी जवाब दिया जाएगा। तो जो भी आपको इश्काल हो नमाज के ताल्लुक से, रोज़े के ताल्लुक से, वो अगर सवाल है तो आप सवाल करेंगे, इंशाल्लाह जवाब मालूम है तो मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा इंशाल्लाह। जो चीज़ मालूम है वो नहीं पूछना। बस लोग सवाल किस लिए करते हैं, मौली साहब कितने पानी में देखेंगे, तो वैसा भी सवाल करते, वैसा नहीं करना। मैं सब कुछ नहीं जानता, थोड़ा जानता, आप मुझसे भी ज़्यादा जानते होंगे। इसको बोलते सवाल है ताजीज़, आजीज़ कर दिया, पूछा भी क्या भी जवाब देने हुआ नहीं, कुछ भी हुआ नहीं। ये सब नहीं करते जी, धोखे के सवाल भी और नापने कितने पानी में नापने के सवाल भी नहीं करते। बाकी दिन के सवाल जो भी है कर सकते हैं इंशाल्लाह। तरावी के आखिर में कुरान ख़त्म करने के बाद दुआ करें कबूल होती, इंदा ख़त्मिल कुरान, तुम्हें पढ़ते कुरान ख़त्म करें अल्लाह से दुआ करें, वो दुआ कबूल होती। इसी तरह तरावी के नमाज में सारे लोग सुने, कुरान ख़त्म करें, बोल दे सकते शुरू ही में, आज जो है 8 रकात के बाद कुरान ख़त्म होता है, कुरान ख़त्म होने के बाद 1-2-3 मिनट आप लोग अपनी दुआ कर लो, सब अपनी अपनी दुआ करेंगे, नमाज ख़त्म हो गई, कुरान ख़त्म हो गया। हम्बली मज़हब में ऐसा है, तरावी की नमाज में कुरान ख़त्म होता ना, उस दिन एक लंबी दुआ करते, जैसे मक्के में हरम में करते ना शेख सुदेश वगैरह, लंबी दुआ करते। वो नहीं है इस्लाम में, उन्होंने हदीस में क्या है, इंदा ख़त्मिल कुरान, कुरान ख़त्म करने के बाद दुआ करो तो अल्लाह कबूल करता है। अब उसको रख के नमाज के अंदर ही दुआ करते, बहुत लंबी दुआ करते, 15-20 मिनट दुआ करते करते करते, और कितने लोग अरे रे दुआ करते इमाम साहब, दौड़ के आके तरावी भी नहीं पढ़े रहेंगे, वो आखिरी के 2 रकात में दुआ में शरीक हो जाते हैं। उसका कोई सबूत नहीं है, वो दुआ नहीं करना चाहिए, उसका सबूत ही नहीं है, इसलिए वो दुआ नहीं कर सकते। अब सऊदी हुकूमत है तो हम्बली मज़हब उनका, उनका मज़हब हम्बली, इमाम अहमद बिन हम्बल जो भी करे वो करते, वो लोग सबसे करीब अहले देशों से हम्बली, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैह के जितने मसाइल हैं आम तौर पर हदीस से साबित हैं, चंद मसले इश्तिहाद के भी हैं। तो सऊदी अरब में जो मज़हब है वो हम्बली मज़हब वो लोग करते। दुनिया में सिर्फ एक मुल्क है जहाँ अहले हदीस मज़हब है, और उस छोटी सी रियासत का नाम है शारजा, शारजा में अहले हदीस, उसमें दस्तूर में लिखा है हमारा दस्तूर कुरान और हदीस पर मबनी, वैसा लिखे, बाकी सब मालिक मज़हब के मुताबिक, हम्बली मज़हब के मुताबिक, हनफी मज़हब के मुताबिक ऐसा लिखते हैं, लेकिन वहाँ वैसा नहीं है, किताब व सुन्नत के मुताबिक ऐसा लिखे हैं, जायज़ नहीं। कुनूत की जो दुआ साबित है वो अल्लाहुम्मा हदनी फ़ीमन हदैत, वो दुआ है। और उसी तरह अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिरिदाका मिन सखतिक व बिमुआफ़ातिका मिन उक़ूबतिक व अऊज़ु बिका मिनक ला उस्सी थना अलैक अंता कमा अथनैता अला नफ़सिक व सल्लल्लाहु अला नबी।
यही दो दुआ है, चाहे तो दो भी करो नहीं तो एक करो। जी उसमें भी कुछ अल्फाज भी मिला देते अल्लाहुम्मा दिना फी मन हदैत में वकीना वसरिफन्ना शर्रमा कदैता, वकीना शर्रमा कदैत है, वसरिफन्ना वो नहीं है उसको भी मिला के पढ़ लेते। जी हाँ 18 कैरेट का पूछ लेना कितना है घर को सोने का, वो बोलते हैं 18 कैरेट का 5200 है, तो उस हिसाब से पैसा निकालेंगे ज़कात का। जुमे की नमाज में कुनूत नाजिला पढ़ सकते क्या? कोई बड़ी मुसीबत, कुनूत नाजिला बोले तो कोई बड़ी मुसीबत आई हुई है मुसलमानों पर, मुसलमान मद्रास के मुसलमानों पर, बेंगलुरु के मुसलमानों पर, फलस्तीन और गज़ा के मुसलमानों पर, उसको बोलते हैं जो मुसीबत है उसको दूर करने की दुआ। वो फजर में कर सकते, मगरिब इशा में कर सकते, जोहर असर में भी कर सकते, लेकिन अहनाफ के पास जोहर असर में नहीं है, कर सकते फजर में, मगरिब में, इशा में कुनूत नाज़िला। अब चूंकि जुमे के दिन खुतबे में दुआ करते वही दुआ कुनूत कर लेना चाहिए मिंबर पर, इसलिए दुआ कुनूत की ज़रूरत नहीं है जुमे के दिन जुमे की नमाज में। मिंबर पर दुआ करते ना उनकी मुसीबतों को दूर कर, उनकी परेशानियों को दूर कर, उन पर रहम फरमा, तो इसलिए दुआ कुनूत की ज़रूरत नहीं है, बाकी सब कर सकते। कुनूत नाज़िला, कुनूत वितर दूसरी है, कुनूत नाज़िला दूसरी है। नहीं कुनूत वितर तरावी के बाद 3 रकात पढ़ते ना, उसमें आखिरी रकात में कुनूत पढ़ते, कुनूत वितर, और वो पढ़ना ज़रूरी नहीं, कभी कभी छोड़ दिए कोई बात नहीं, 29-30 रात भी पढ़ना ज़रूरी नहीं, छोड़ दे बीच में 4 दिन 6 दिन कोई बात नहीं। जी हाँ कोई सबूत तो हाथ उठाने का साबित नहीं है, कुनूत नाज़िला में हाथ उठाने का सबूत है, इसीलिए कुनूत वितर में भी हाथ उठाते हैं, उठाए तो भी ठीक है छोड़े तो भी ठीक है, लेकिन चेहरे पर पहुँचने का वो हदीस ज़ईफ है कि अल्लाह के रसूल दुआ करते हाथ उठा के तो उनको नहीं छोड़ते यहाँ तक कि अपने चेहरे पर मल लेते, वो हदीस ज़ईफ है। उठाकर भी कर सकता है, बगैर हाथ उठाए भी दुआ कर सकते हैं। एक तहज्जुद है, एक तरावी है, एक सलातुल लैल है, एक क़ियामुल लैल है। तहज्जुद, सलातुल लैल, क़ियामुल लैल, ये तीनों हदीस में आया है, तरावी का लफ्ज़ नहीं आया हदीस में, बाद के लोगों ने इसका नाम तरावी रख दिया। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा गया कि अल्लाह के रसूल रमज़ान में कितनी रकात नमाज पढ़ते थे, तो कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में भी और गैर रमज़ान में भी 12 महीने भी 11 रकात से ज़्यादा नहीं पढ़े, 8 रकात तहज्जुद की नमाज, 3 रकात वितर की नमाज। तो इससे मालूम हुआ शुरू रात में पढ़े तो उसका नाम तरावी, आखिरी रात में पढ़े तो उसका नाम तहज्जुद, सलातुल लैल, क़ियामुल लैल। क़ियामुल लैल ज़्यादा अफजल है आखिरी रात में। अगर सब मस्जिद वाले तैयार हुए कि सब आखिरी में पढ़ेंगे जी 3 बजे, जैसा कि ताख रातों में पढ़ते ना देर से, वैसा तो ज़्यादा देर से पढ़े तो अच्छा है, फिर तरावी नहीं, तरावी नहीं पढ़कर आखिर में पढ़ते वो ठीक है, तरावी भी जमात के साथ पढ़े फिर उसका तहज्जुद भी जमात के साथ पढ़े वो जायज़ नहीं। तरावी पढ़ लिया 8 रकात, वितर भी पढ़ लिए, जागे 4 बजे जागे जी, सोचे 20 मिनट में मैं सहरी खा लेता, 4:45 बजे बैठूँगा, 2:55 को ख़त्म कर लूँगा, अब इतना टाइम है ना 1/4 घंटा, चलो
दो रकात नफिल पढ़ेंगे, जायज़ है। फिर वितर नहीं पढ़ना, एक बार वितर पढ़ लिया ना वो दोबारा नहीं पढ़ना। ला वितरा नफिल ला, एक ही रात में दो बार वितर नहीं पढ़ना। अब ये रमज़ान में पढ़ते हम लोग तरावी, रमज़ान ख़त्म हो गए बाद तहज्जुद पढ़ो, नहीं तहज्जुद पढ़ सकते तो ऐसा करो ईशा की नमाज पढ़ लिए, दो रकात सुन्नत पढ़ लिए, अब उसके बाद तरावी पढ़ना चाहते हैं क्या? रमज़ान में उसका नाम तरावी, जमात के साथ पढ़ते ना, तुम्हें पढ़ना चाहते हैं चार रकात, छः रकात, आठ रकात, ऐसा पढ़ के वितर पढ़ के सो जाओ, वो भी तहज्जुद पढ़े जैसा। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला सो गए तो उठने होता नहीं, बहुत नींद आती उनको, तो अल्लाह के रसूल से पूछे तो अल्लाह के रसूल बोले सोने से पहले तुम तहज्जुद पढ़ लो जी बोले। तो हज़रत अबू हुरैरा वैसे ही करते थे, सोने से पहले सब नमाज पढ़ लेते, ईशा दो रकात सुन्नत, फिर उसके बाद एक तरह से तरावी समझो, पढ़ के वितर पढ़ के सो जाते। तो इस तरह हज़रत अबू हुरैरा हाँ अजान के बाद सवेरे उठ जाते, उससे पहले उठते नहीं थे, नहीं उठना होता था जी हाँ। तो तहज्जुद का वक्त शुरू कब होता है? ख़त्म कब होता है? ईशा की दो रकात सुन्नत पढ़ने के बाद आप पढ़ सकते हैं, उसको तरावी बोलो, तहज्जुद बोलो, क़ियामुल्लैल बोलो, सलातुल्लैल बोलो, चार नाम हैं वो पढ़ सकते हैं आप। मुसाफिर कितने दूर गए तो सब कसर कर सकता और कितने दिन तक कसर कर सकता, हदीस में कुछ भी नहीं आया। एक है हदीस मुस्लिम में, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन मील या तीन फरसख का सफ़र करते तो कसर करते। अब ये तीन मील तीन फरसख 18 किलोमीटर होता, तो लिहाजा मद्रास पूरा है ना, ये मद्रास से बाहर गए तो 18 किलोमीटर तब सफ़र कर सकते। मद्रास के अंदर यहाँ से निकले हफीजिया से और जाके पल्लावरम में नमाज़ पढ़े, खसर जी मैं मुसाफिर नहीं जी, पूरी बस्ती एक, तुम्हारा घर, तुम्हारी मस्जिद, तुम्हारा मोहल्ला, तुम्हारी बस्ती, पूरा मद्रास एक ही है, यहाँ खसर नहीं कर सकते। मद्रास से बाहर निकल गए 1 किलोमीटर, जाना 18 किलो, हाँ तब पढ़ लो, मद्रास से बाहर निकलने के बाद तुम्हें कसर पढ़ सकते, दो रकात पढ़ सकते, जोहर असर ईशा पढ़ सकते जी। कितने दिन तक उसका क्या भी आया नहीं हदीस में। आम तौर पर ऐसा कहते हैं 4 दिन नियत है बस्ती में ठहरने की, आए बेंगलोर से मद्रास को, वो समझो कि सब मामों के घर को आए, चचा के घर को आए, या एक साहब किसी और के घर को आए, 4 दिन के बाद मुझे जाना, टिकट बुक कर लिया, बुक कर लिए तो 4 दिन तक तुम्हें कसर कर सकते। नहीं 5 दिन के रहने को वास्ते नियत कर लिए, पहले दिन से पूरी नमाज पढ़ना, 4 दिन छोड़ के पूरी नहीं, पहले दिन से ही पूरी नमाज पढ़ना। हदीस से देखा जाए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 18 दिन तक कसर करे। तबुक को गए थे, वह जार्डन के करीब है, वहाँ कोई ईसाई बादशाह मुसलमानों पर हमला करने के लिए फौज जमा किया था। अल्लाह के रसूल को मालूम हुआ तो कहा हम जाके उनको मारेंगे, गए। उसको जब मालूम हुआ कि अल्लाह के रसूल आ रहे हैं, मैदान छोड़ के भाग गया, तो अल्लाह के रसूल वहाँ थे, कितने दिन थे देखते आता है क्या 18 दिन थे, 18 दिन कसर करते थे। उसी तरह मक्का जब फतह हुआ, अल्लाह के रसूल की बस्ती तो मदीना, मक्का तो छोड़ दिए, हिजरत करके आ गए, अब मक्का आपकी बस्ती नहीं है, तो तकरीबन 18 दिन 17 दिन थे अल्लाह के रसूल कसर करते थे। तो इससे मालूम हुआ कि 5 दिन बोलते लेकिन वो सही बात नहीं मालूम होती।
तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज को गए थे तो 4 की सुबह पहुँचे 4, 5, 6, 7 8 को मीना को गए। वो 4 दिन भी कसर करते थे, उसको लेकर कुछ लोगों ने कहा 4 दिन कसर कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह के रसूल तो नियत कर रहे थे 8 तारीख को जाना है मीना को, और तुम बोलते हैं कि आधा ठीक है आधा गलत है। आधा ठीक क्या है? 4 दिन तक कर सकते हैं, 4 दिन से ज़्यादा नहीं। अरे वो कैसे? अल्लाह के रसूल तो नियत कर रहे हैं 8 तारीख को जाना है मीना को, तो इसलिए सही बात यही मालूम होती है 18 दिन तक कसर कर सकते हैं। अल्लाह आलम। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा एक बस्ती को गए मदीने से, पहाड़ बर्फ चढ़कर जाना था बस्ती को, नहीं थे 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 3 महीने तक बर्फ, वो पहाड़ पिघलता गर्मी के दिनों में, तब चढ़ना मुमकिन था। 3 महीना थे, 3 दिन कसर करते थे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा। इसीलिए इमाम इब्न तैमिया इमाम इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि साहब जब तक तुम नियत ना कर लो कि मुझे यहीं रहना है तब तक तुम कसर कर सकते। नियत कर लिए तो फिर पूरी नमाज पढ़ना, कितने ही दिन हो जाए, 1 महीना है। उसी तरह आप एक बस्ती को गए तो वहाँ आपको एक काम था, उसने कहा था 3 महीने में आपका पैसा मैं दे देता हूँ, 3 दिन में आकर ले लो। आप गए वहाँ, पैसा कल देता हूँ, ऐसे 6 महीने तक बोलता था। तुम्हारा काम क्या? पैसा मिलते घर को जाना है, पैसा मिलते बस्ती को जाना है, लेकिन वो देता नहीं है। कल 6 महीने तक नहीं दिया, 1 साल तक नहीं दिया। 1 साल तक भी तुम्हें कसर कर सकते, नियत तो करे नहीं ना, पैसा मिलते मैं बस्ती को जाऊंगा, वो नियत करे 1 साल के बाद पैसा लेकर जाऊंगा, वैसा रहे तो कसर नहीं करना चाहिए। तो ऐसे सारे मसाइल हैं कसर के मुतालिक, कितने दिन और कितनी दूर। नमाज खड़ी हो गई, अल्लाह के रसूल ने फरमाया ला सलाता इल्लती उकीमत, इकामत हो के बाद इकामत वाली जमात के सिवा दूसरी नमाज नहीं है, ऐसा अल्लाह के रसूल बोले। आप आए फजर में या जोहर में, नमाज शुरू करें, अभी आधी रकात पढ़े, इकामत हो गई, छोड़ के आके मस्जिद में जमात में शरीक हो जाना। आप देखें अभी टाइम मालूम होता है 2 मिनट ही, नमाज पढ़े, तशहुद में आखिरी तशहुद में बैठे हैं, तो उसके मुतल्लिक कुछ उलमा ने कहा है क्योंकि ज़्यादा नमाज पढ़ चुके हैं इसलिए थोड़ी देर में आकर जमात में शरीक हो जा सकते हैं। ज़्यादा पढ़ लिए नमाज, तहियात पढ़ लिए या पढ़ रहे हैं तब इकामत हो गई, तहियात मुकम्मल करके जमात में आकर शामिल हो सकते हैं। आम तौर पर हनफी मस्जिद में ऐसा है कि साहब इधर एक जमात होते रहती, वहाँ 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 खड़े होकर सुन्नत पढ़ते रहते, वो जायज़ नहीं है। और उसमें भी कैसा है वैदा कुरी अल-कुरान फस्तमिउ लहु वानसितु लअल्लकुम तुरहमून, कुरान जब पढ़ा जाए तो खामोश होकर सुनो, तुम पर अल्लाह की रहमत होगी। अब इस वक्त से ज़रा दूर जाते इमाम की आवाज़ आना नहीं, वहाँ भी स्पीकर में इमाम की आवाज़ आती, उससे कोई भी तुम ना फ़ायदा नहीं होता। तो इसलिए जो ही नमाज शुरू करे इकामत हो गई, नमाज तोड़ के छोड़ के जमात में आके शामिल हो जाना। अब छोड़ना बोले तो कैसा? अस्सलाम वालेकुम तल्ला, अस्सलाम वालेकुम, ऐसा बोला नहीं जी छोड़ दिया आगे उतना ही, सलाम सब नहीं फेरते, सलाम जो पूरी नमाज के बाद सलाम फेरते। हाँ एक मस्जिद में 2 जमातें हो सकती क्या?
आए जोहर में, जोहर की नमाज हो गई, पांच छह आदमी आए दूसरे मोहल्ले, दूसरे मोहल्ले से यही बस्ती के, उन्होंने दूसरी जमात कर सकते क्या? कर सकते जी, लेकिन इमाम अल्बानी साहब बोलते नहीं कर सकते। उनके एक शागिर्द हैं मशहूर हसन मशहूर, उन्होंने एक किताब लिखे है अख्ताउल मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वाले क्या क्या गलती करते हैं, उसके अंदर लिखे हैं कि नहीं नहीं पढ़ना। अल्लाह के रसूल के भी एक मरते जमात छोड़ के घर में आकर पढ़े, मस्जिद में नहीं पढ़े बोलते, हालांकि अति सही नहीं है। वो दलील देते दूसरी जमात नहीं एक मस्जिद में, हनफी मजहब में ऐसा ही है, उनकी मस्जिद में जाकर आप जमात करें मना करते, भाई नमाज हो गई अलग अलग पढ़ लो, अब दूसरी जमात नहीं है इस मस्जिद में, वो लोग मना करते। मुसाफिर के लिए इजाज़त देते वो लोग भी, मुसाफिर के लिए वो लोग भी इजाज़त देते, नहीं बाहर बस्ती से आए, अच्छा बाहर बस्ती से आए क्या पढ़ लो। आपको अगर किसी ने धोखा दिया जी, आपका माल खाया धोखा दिया, क्या उसके लिए बद्दुआ कर सकते? पहले तो हिदायत की दुआ करो, अल्लाह जो मुझे धोखा दिया मेरा पैसा खा लिया उसको हिदायत दे, अल्लाह मेरा पैसा वापस कर दे, नहीं दिया है तो उस वक्त बद्दुआ कर सकते जी। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इत्तकी दावत अल-मज़लूम फ़इन्नहु लैसा बैनहु वबैनल्लाहि हिजाब, मज़लूम की दुआ से बचो, उसकी दुआ सीधा अर्श को जाती, रास्ते में कुछ भी नहीं। तो मज़लूम दुआ कर सकता, मज़लूम जिसको धोखा दिए हैं, जिसका माल खाए हैं, जिसको परेशान करके रखे हैं, वो मज़लूम है, तो उसके लिए बद्दुआ कर सकते हैं, चाहे तो अल्लाह कबूल करेगा, नहीं कबूल किया तो ऐसे नहीं करना क्या अल्लाह इतने दिन दुआ किया उन्हें और भी तरक्की कर ले जा रहा है, मेरी दुआ तो कबूल करता नहीं क्या? नहीं जी, वैसा नहीं बोलते। अगर नहीं दिया पैसा वो, तुम्हारा कर्ज नहीं अदा किया, तो कहना शायद अल्लाह ने तकदीर में ऐसे लिखा मेरे वास्ते, कोई बात नहीं मैं अल्लाह की तकदीर पर राज़ी हूँ, जब वक्त आएगा तो अल्लाह उसको जो सज़ा चाहेगा देगा, ऐसा कर सकते। औरतें जमात के साथ नमाज पढ़ सकती क्या? फ़र्ज नमाज पढ़ सकती, उनकी जो इमाम रहेगी औरत सबके साथ मिलकर खड़े होगी, जैसे हम लोग इमाम आगे खड़ते ना वैसा नहीं खड़े होंगे, इसलिए कि अकेली औरत नमाज नहीं पढ़ती, बीच में खड़ती बराबर सबके पढ़ सकती जमात कर सकती, हमेशा नहीं करना कभी कभी करना, हमेशा औरतें इसलिए कि उनको जमात नहीं है, औरतों पर जमात नहीं है। यहाँ हय्याल सलाह बोलते हैं मर्दों के वास्ते, बोलते आओ नमाज को, औरतों को नहीं, औरतों की नमाज घर में पढ़ना ज़्यादा अफजल है, घर में खुद भी पढ़ना चाहती हैं, मस्जिद में नहीं घर में पढ़ना चाहती हैं, बेटी है बहू है वालिदा है पांच छः औरतें हैं, सोचे हम लोग मिलकर जमात के साथ नमाज पढ़ें क्या? नमाज पढ़ लेंगे, बीच में खड़े होंगे उनके इमाम, अगर कोई सुनने वाले आवाज़ हैं तो मगरिब हो फजर हो ईशा हो ज़ोर से क़िरात नहीं पढ़ना, खाली चार पांच लोग सुने जैसा क़िरात पढ़ना, और ज़ोर से क़िरात फजर में भी जमात में है, फजर में भी मगरिब में भी ईशा में भी ज़ोर से नहीं पढ़ेगी जैसे हम लोग पढ़ते, इसलिए कोई उसकी आवाज़ भी कोई दूसरे मर्द सुनेंगे ना तो उनकी आवाज़ भी वो जो एक तरह से सतर है। औरतें क्या करना? घर को चले जाना। औरतें अगर वो करंट देखे एक आधा मिनट एक मिनट नहीं आया अपनी अपनी नमाज पढ़ लेना, जैसे हम लोग आए ना इमाम सलाम फेर दे तो हम अपनी अपनी नमाज पढ़ लेते ना, एक रकात छूट गई दो रकात छूट गई, क्या करते हम लोग अपनी अपनी नमाज पढ़ते ना, वैसे औरतें अपनी अपनी नमाज पढ़ लेंगी। इसलिए वो क्या करते हैं मस्जिदों में आमतौर पर
ऊपर भी जाना आवाज बोले तो थोड़ा सुराख रख देते इमाम के नीचे, मेहराब के नीचे, उनकी आवाज़ जाती, करंट चले गया तो भी आवाज़ जाती। तो इसलिए वैसा करते औरतें, किरात सुनाई दे नहीं, अल्लाह अकबर समी अल्लाह यह सब सुनाई देता। अगर वैसा इंतज़ाम नहीं है तो करंट चला गया, औरतें तो अपनी अपनी नमाज पढ़ लेंगी, कोई हर्ज की बात नहीं है। नहीं जी, अल्लाह के रसूल ने फरमाया सुबह जब तुलू हो जाए तो फजर की दो सुन्नत के अलावा कोई दूसरी नमाज नहीं। अब एक आदमी तहज्जुद पढ़ते थे जी रोज़, एक दिन सो गए, फजर के अजान को उठे, अरे मेरी तहज्जुद चलेगी ना, खैर आधा घंटा है, फौरन जाके फजर के अजान के बाद तहज्जुद पढ़ लिए, नहीं पढ़ सकते। फजर के अजान के बाद खाली दो रकात सुन्नत पढ़ सकते, नफिल नमाज नहीं पढ़ सकते। अच्छा तहज्जुद कब पढ़ना, रोज पढ़ता था छूट गई, सूरज निकल के 10 मिनट के बाद तुम तहज्जुद की नमाज पढ़ लो। वितर कैसा पढ़ना, 4 रकात पढ़ना। दुआए कुनूत है क्या, ज़रूरत नहीं, और दुआए कुनूत ज़रूरी भी नहीं। जैसे पहले बोला मैं, एक रकात पढ़ते थे क्या वितर, 2 रकात पढ़ लो, रात में पढ़े तो एकहरी नमाज, दिन में पढ़े तो दोहरी नमाज, 2-2 रकात। अब दिन में एक रकात सब नहीं है, तहज्जुद कज़ा कर सकते, जायज है। निकाह के बाद दावत, निकाह की दावत, तुम्हारी शादी हो गई, अच्छा इस वास्ते मसला पूछ रहे हो, जायज़ है वो दावत, जायज़ है, सबूत नहीं है। अल्लाह के रसूल के ज़माने निकाह की दावत थी क्या, क्या भी सबूत नहीं। दूसरी बात यह है कि साहब ये जो दूल्हा वाले हैं वो आरस घर को बोलते हमें 40 आदमी आएंगे, नहीं भाई 10 आदमी को क्या, नहीं भाई हमें 40 ही चाहेंगे, नहीं तो शादी नहीं, वो हराम है। ज़बरदस्ती की दावत जायज़ नहीं, खुशी से खिलाते जायज़ है, मैं इम्तिहान में पास हो गया आज दावत है दोपहर आइए, जायज़ है। मैं फॉरेन जा रहा हूँ, वीज़ा भी मिल गया, टिकट भी मिल गया, मैं अमेरिका जा रहा हूँ, आज ये दावत है, जा सकते खा सकते। वैसे मेरी बेटी की शादी हुई, खुशी है मुझे, तो मैं दावत रखा हूँ, आकर आप लोग 20 आदमी खाओ, जायज़ है। ज़बरदस्ती है तो जायज़ नहीं, हराम का खाना है। ला ताकुलू अमवालकुम बैनकुम बिलबातिल, गलत तरीके से दूसरों का माल मत खाओ, ना खाना खाओ ना कुछ और खाओ जी, हराम नहीं बोल सकते ना। अब मैं बोला, अब एक आदमी जो है अमेरिका जा रहा है, दावत दिया तो हराम है क्या, वो खुशी के मौके पर दावत, बेटी की खुशी, काम सर्विस मिल गया आपको, पढ़ लिए, काम नहीं मिला 2 साल तक, काम मिल गया जी, पहली तनख्वाह, दोस्तों को दावत करे, घर वालों को दावत करे, मुझे सर्विस मिल गई माशाल्लाह, अब मैं कमाता हूँ, खुशी। तो खुशी की दावत जायज़ है, ज़बरदस्ती की दावत जायज़ नहीं है। तो यह बेटी की खुशी है, बेटी की शादी हुई, दामाद मिला, अल्हम्दुलिल्लाह, हराम नकट नहीं बोल सकते। अकीक़े की दावत है, अकीक़े की दावत है, 7वें दिन बकरा काटे, लड़का है तो 2 बकरे, लड़की है तो 1 बकरा काटे, दावत कर सकते हैं, अकीक़े की दावत, गोश्त भी दे सकते हैं, नहीं तो बिरयानी पका के खिला सकते, तो भी जायज़ है उस दिन। लेकिन पहले दिन कोई खिलाता है कि मुझे लड़का पैदा हुआ, लड़की पैदा हुई, वो भी जायज़ है, सुन्नत नहीं है, सुन्नत अकीक़े की दावत है, ये जायज़ है, एक जायज़ है एक सुन्नत है, दोनों में फ़र्क है। वो ऐसा है जिस दिन आपकी शादी हुई वो याद रख लिए, आइंदा साल उसी दिन हनीमून, आज शादी हुई नहीं, 1 साल हुए नहीं, 2 साल हुए नहीं, फिर 2 साल, जो बर्थडे होता
वैसे एक हनीमून दावत भी है, तो दावत करते नहीं, दोनों खुद जाकर होटल में दोनों मियाँ बीवी खा लेते, नया कपड़ा पहन लिया, वो भी उन्हें भी नया कपड़ा पहन लिए, जाके होटल में बैठ कर खा लिए। आज हमारी शादी हुई, हर साल नई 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 शादी, तलाक के बगैर शादी होते ही रहती, नऊज़ुबिल्लाह। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा अमन अल इमामु फामिनु, इमाम जब आमीन कहे तो तुम भी आमीन कहो। अब इमाम साहब वला वालीन आमीन बोल डालते, अब इन लीन में ही और उन्हें आमीन बोल डाले, जायज़ नहीं, वैसा करना जायज़ नहीं। वला वालीन बोल के आमीन बोलते ना इमाम साहब, तब हम आमीन बोलना। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, जब इमाम किरात करके वला वालीन पढ़ते हैं, फरिश्ते भी आमीन बोलते, इमाम भी आमीन बोलते, तुम भी आमीन बोलते, तीनों की दुआ एक साथ कबूल होती बोले। इसलिए इमाम से पहले नहीं बोलते आमीन, इंतज़ार करना। इसलिए इमाम को भी चाहिए कि साहब फजर में, मगरिब में, इशा में आमीन ज़ोर से बोले, ताकि सब लोग सुने, दो लोग भी उनके साथ बोलेंगे। हमारे आम तौर पर ऐसा है अहले देशों में, बालिग होने तक ज़ोर से आमीन बोलते, बालिग हो गए तो फिर ज़ोर से आमीन बोलते नहीं, पता नहीं क्यों ऐसा मसला बना के रखे हैं। छोटे बच्चे आमीन बोलते, बड़े लोग बोलते क्या? बोलते नहीं। इसीलिए मैं बोलता, बालिग होने तक आमीन बोलते, बालिग हो के बाद आमीन नहीं बोलते। बोलना जी, हम भी ज़ोर से बोलें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी आमीन ज़ोर से बोलते थे, है ना, तभी सुनाई देते लोगों को। उसी तरह अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर मक्के में नमाज पढ़ाते थे, आमीन बोलते थे तो आवाज़ गूंजती थी, गूंजती थी आमीन, लेकिन बहुत ज़ोर से नहीं बोलना, जैसा अजान देते वैसा नहीं बोलना। जी हाँ, उसी तरह सलाम भी बहुत ज़ोर से नहीं, मामूली सलाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, इतना ही होना चाहिए। तो आमीन भी हो, सलाम भी हो, सारी चीज़ें ऐसी। अल्लाह के रसूल घर को आते रात में, आपकी बीवी सोई रहती, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आहिस्ते सलाम करते, अगर जाग रहे हैं तो जवाब देंगे, सो गए हैं तो घड़बड़ा कर नहीं उठेंगे, क्या थी आवाज़ आई। इसलिए अल्लाह के रसूल घर को आए तो रात में आहिस्ते सलाम करते थे कि सोने वाला सुने, अगर जाग रहा है तो, सो गया है तो ना उठ जागे आपके सलाम से। ऐसी बहुत सारी बातें हैं, जायज़ नहीं। माँ को पैसा देगा तुम ज़कात फेरो, ज़कात नहीं देगा, पैसा देगा माँ को, दो भी तस ना जी हुआ, क्या ज़रूरत है ऐसा करने को? उल्टा कान ऐसा पकड़े तो ठीक है, इधर ऐसा घुमा कैसा पकड़ने क्या ज़रूरत है? माँ को पैसा दिया, अम्मी तुम्हारे ऊपर कर्ज है ना, अदा करो अम्मी। माँ को ज़कात नहीं देते, बाप को ज़कात नहीं देते, बेटे को ज़कात नहीं, बेटी को नहीं, नवासे को नहीं, नवासे को नहीं। इसलिए वो गलत तरीक़ा है, अपने नाम पर कर्ज करके वो ये कर सकते हैं। माँ को पुलिस पकड़ने आ गई, आप बोल सकते मैं दूंगा, मैं ज़मीन हूँ उसका, वैसा कर सकते, बाकी ये सब नहीं कर सकते। नहीं, मैंने कहा ना कि फजर की अजान हो गई, फजर का वक्त हो गया, दो सुन्नत के अलावा कोई नमाज नहीं है, तुम जो फजर की नमाज पढ़ते दो रकात सुन्नत, तहियतुल वुज़ू भी है, तहियतुल मस्जिद भी है, फजर की सुन्नत, तीनों से हो जाती, अलग अलग पढ़ने की ज़रूरत नहीं। समझ कर एक मरतब पढ़ना बेहतर है, बग़ैर समझे 10 मरतबे 5 मरतबे पढ़ने से, लेकिन समझ कर भी एक महीने में पूरा कुरान पढ़ने होता नहीं, एक जुज़ दो जुज़ समझ के पढ़ेंगे, तफसीर वगैरह देखें, हो सकता 15 दिन में, हो सकता 10 दिन में, हो सकता 1 महीने में कुरान समझेंगे थोड़ा। कुरान का मकसद ये है, कुरान के नाजिल करने का समझना, तदब्बुर करना,
अफला यतदब्बरून अल-क़ुरआन अम अला क़ुलूबिन अक़फ़लुहा, क्या ये लोग कुरान समझते नहीं, गौर फिक्र नहीं करते, उनके दिलों पर मार लगी है क्या, अल्लाह ने ऐसा कहा। नमाज पढ़ रहे हैं जी, रुकू में है, सजदे में है, किसी भी। एक आदमी आए मस्जिद, अस्सलाम वालेकुम, ऐसा जबान से नहीं बोलते, ऐसा फिर सलाम फेरे बाद याद रहा तो वालेकुम अस्सलाम बोलो। नमाज में सलाम का जवाब नहीं देना, भूल के दे दिए तो अल्लाह माफ़ करेगा, भूल चुक माफ़। याद है मैं नमाज में हूँ, वालेकुम सलाम, तुम्हारी नमाज गई, बातचीत जायज नहीं नमाज में, बिदअत है, मिस्री लोग करते। इधर भी मुसाफा करेंगे, इधर भी मुसाफा करेंगे, उसके बाद बोलेंगे अब तो मैं यहाँ मद्रास में पढ़ा, हरमन अल्लाह तो ना मक्के में नमाज दे, बिदअत है वो, बिदअत है, मिस्री लोग करते, ये मिस्र से शुरू हुई बिदअत। हरमन जो सहूलत है वैसे सो गए तो नमाज मिलेगी, ताजुद को उठेंगे नहीं है तो जग तक जागते हैं पढ़ लो, और अगर यकीन है कि इंशाल्लाह जागेंगे तो सो के उठ के नमाज पढ़ो आखिरी में। अब तो अलार्म की घड़ी है, खुद ब खुद घड़ी तुमको उठाती है कि एक मिनट का ख्याल करके, नहीं वैसा कुछ भी नहीं, ऐसा करो वो भी झुका दे, गर्दन पकड़ लेती ना इस वास्ते, ऐसा करे ना कर तो गर्दन पकड़ ले क्या सर झुका के फिर वैसा कर, गलत है। अलबत्त सलाम करते वक्त अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम, पूरी गर्दन फेरना, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, पूरी गर्दन फेरना, तो गर्दन की बीमारी कभी नहीं आती। अल्लाह अकबर जिक्र नहीं चाहिए, अल्लाह अकबर ऐलान। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं हमको पीछे रहते हम लोग, अल्लाह के रसूल सलाम फेरे क्या कैसे मालूम होना, अल्लाहु अकबर ऐसा आवाज़ आती हम समझते हैं नमाज ख़त्म होगी, इसलिए जिक्र में लिखते नहीं हो, अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह से शुरू करते, अल्लाह अकबर नहीं लिखते, इसलिए अल्लाह अकबर जिक्र नहीं है, ऐलान है कि नमाज ख़त्म। अल्लाह अकबर अल्लाहुम्मा अंतस सलाम इनका सलाम हो, ऐसा पढ़ते। उलमा से हासिल करना जिनको सब जानते, ब्रदर से हासिल नहीं करना, अंग्रेज़ी मास्टर हैं फलां हैं उन्होंने भी क्या किताब पढ़ ली हैं, पढ़ लखो उनसे जाकर पूछे, ये आदमी ईशा की नमाज 3 रकात पढ़ा याद है उसे, हो जाती क्या 3 रकात का सवाब मिलता जी, अरे पढ़ना 4, इन्हों क्या समझे तरावी 30 दिन पढ़े तो 30 तरावी का सवाब है, 20 दिन पढ़े तो 20 का सवाब है, वैसे 4 रकात में पूरी पढ़े तो 4 रकात का सवाब है, 3 रकात पढ़े तो 3 रकात का सवाब है, ऐसे लोगों से इल्म हासिल नहीं करते और मसला भी नहीं पूछते। इसीलिए अल्लाह ने कहा फसलु अहल दिक्र, दीनी इल्म जो रखते हैं उनसे दीन की बातें पूछकर मालूम करो, उसको नमाज गाह बोलते, उसको बोलते नमाज गाह। जब तक वो मस्जिद नहीं होती है नमाज गाह है, तो वहाँ तुम्हारे लिए सोना भी जायज़ है और उसी तरह नापाकी की हालत में भी वहाँ बैठ सकते हैं, और वहाँ दुआ भी ज़रूरत नहीं, अल्लाहुम्मा इफ्ताह ली अबवाब रहमतिका, और उसी तरह निकलते होते अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन फ़ज़लिक, नहीं है, खाली नमाज के वास्ते एक जगह रखें, उसका सवाब 27 गुना ज़्यादा है क्या, नहीं हो सकता। मस्जिद में पढ़े मर्द लोग तो 27 नमाज का सवाब मिलेगा, एक नमाज का, वो तो नमाज का है, उसको कहते हैं प्रेयर हाल कहते हैं। मैंने कहा हम्बली मज़हब, सऊदी में हम्बली मज़हब है, इमाम अहमद बिन हम्बल के पास 20 रकात थे,
20 रकात है। हज़रत उमर तो 8 रकात ही मुकर्रर किए, लेकिन उसके बाद लोग 20 रकात पढ़ने लगे हैं, इसलिए उनका कहना है कि 20 रकात पढ़ो। दूसरी बात यह थी कि साहब साल भर दुनिया से उम्रे के वास्ते हज के वास्ते लोग आते मक्के को, अब वहाँ नमाज पढ़ाते रमज़ान में, जैसे उम्रे को कितने लोग जाते ना, उसमें कितने लोग हनफी भी होंगे ना, हनफी रहने की वजह से उनके पास तो 20 रकात है। बहुत सारे लोग अहले हदीस भी हैं, उनके पास 8 रकात है, इसीलिए दो इमाम रखते, 10 रकात पढ़ा के उन अलग होते, 10 रकात पढ़ा के उन अलग हो जाते, हनफियों की 20 रकात हो जाती। अहले हदीसों के पास 8 रकात तरावी, 2 रकात वितर की, 1 रकात उन्होंने पढ़ लेते, उनको भी हो जाता, इनको भी हो जाता, इसलिए पहले से वैसा ही करके करते आते हैं, सबका ख्याल रखा जाता है। हरम में गले मिलना भी नहीं है, गले मिलना भी नहीं है। ईद की मुबारकबादी दे सकते हैं, तकब्बल अल्लाह मिन्ना व मिनकुम, अल्लाह ताला तुम्हारे रोज़े भी कबूल करे, हमारे रोज़े भी कबूल करे, गले मिलने का नहीं है। हाँ, कोई जाके घर में बीवी से गले मिलता है तो जाइज है, वहाँ सब दोस्त अहबाब से, इमाम साहब से, इमाम साहब खड़े हो जाते सब गले मिलने वाले ना, वो क्या होता, गले मिलते मिलते जेब में भी कुछ डाल के चले जाते लोग, इसलिए इमाम साहब छोड़ते नहीं, आओ जी सब गले मिलेंगे, सबको बुला के गले मिलते, गले मिलते मिलते उन्होंने भी कहते भी जेब में डाल के चले जाते, इमाम साहब सारी बड़ी जेब रखते ईद के दिन, बोल सकते ना, बोल सकते। अल्लाह ईद मुबारक करे आपको, खुशी मुबारक करे, अल्लाह दामाद मुबारक करे, अल्लाह बहू मुबारक करे। शादी में बोलते ना मुबारक मुबारक बोलते, क्या मुबारक, लड़के के वालिद से मिले तो दामाद मुबारक हो, लड़के के वालिद से मिले तो बहू मुबारक हो, दुल्हा से मिले तो बीवी मुबारक हो, लड़कियां जो अपनी आरस से मिलेंगी शौहर मुबारक, वो सब छोड़ के खाली मुबारक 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 करके बोल डाल, ईद मुबारक बोलना, बोल सकते ना। हर चीज हदीस में आई क्या, ये जरा मुश्किल मसला है, दीन का काम समझ के करे तो बिदअत है, वो दीन का काम समझ के करे तो बिदअत है। अब बोले साहब ईद मुबारक कर सकते क्या, बोला जायज़ है जी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरकत की दुआ दे हैं। ईद मुबारक का क्या मतलब है, अल्लाह आपको हमेशा खुशी दे, मुबारक का मतलब होता है हमेशा ये काम होता रहे, उसी से बरकत है, बरकत का मतलब यह है अल्लाह जो अच्छी चीज़ दिया हमेशा रहे, उसको बरकत बोलते हैं। ईद मुबारक आपको खुशी आज है, ये खुशी अल्लाह ताला हमेशा आपको देता रहे, तो कोई हरज की बात नहीं है। कुछ चीज़ों का सबूत हदीस में मिलता, कुछ चीज़ों का सबूत हदीस में नहीं मिलता, शरीयत के खिलाफ नहीं है, वो जायज़ है, सुन्नत नहीं है। जुमा मुबारक, हफ्ता मुबारक, इतवार मुबारक, रोज़ मुबारक, वो सब बिल्कुल जायज़ नहीं है। ईद साल में एक मरतबे आती मुबारक, और एक ईदाई मुबारक, हराम नहीं है जी, सबूत नहीं है। अल्लाह के रसूल बोले अब तुम्हारे मुर्दे को दफन कर दे, तुम इनके वास्ते दुआ करो, बोले सलो लिअखीकुम तस्रीत फइन्नहुल आन युसल, तुम्हारे भाई को दफन कर दिए, बहन है तो बहन उसे दफन कर दिए, अब फरिश्ता कर पूछेंगे ना मर रब्बू का मा दीनू का मन नबियों का, सही जवाब आने के वास्ते दुआ करो जी। युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनु बिलकौलि साबिति फिल हयाति दुनिया व फिल आखिरा, जो लोग ईमान लाए हैं अल्लाह ताला उनके दिल में ईमान को मजबूत रखेगा दुनिया में भी आखिरत में भी। तो हम उससे बोलते हैं अल्लाहुम्मा सब्बितु बिलकौलि साबित, अल्लाहुम्मा सब्बितु बिलकौलि साबित, अल्लाहुम्मा सब्बितु बिलकौलि साबित,
اللہم وقی عذاب القبر وقی عذاب الحشر اپنے اپنے دعا کرتے سب کے واسطے امام بنا کے رکھے ہیں جیسے بمن کوئی نہیں کام کریا تو کوئی نہیں کر سکتے بمن ہی کرنا کیا رہا تو بھی ویسے مسلمانوں بھی امام کو بمن بنا کے رکھ دیا سامیار بنا کے رکھ دیا سامیار کرے تو کرنا سامیار نہیں کرے تو نہیں کرنا تو اجتماعی دعا ثابت نہیں ہے اجتماعی دعا امام صاحب بولیں گے تو ہاں آمین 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 بولتے رہیں گے تو نہیں وہ صحیح حدیث نہیں ہے جی صحیح حدیث نہیں ہے کون روایت کیا اس کو الخول البدی فضائل درود پیج 61 حضرت مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہاں ان کی کتاب میں بہت ہے فضائل اعمال پڑھو عمل کرو بہت لکھے ہیں ماشاء اللہ کتنا لکھے ہیں زکریا صاحب تبلیغ جماعت کے امیر تھے ان کو ذرا پریشانی زیادہ تھی دماغ برابر کام نہیں کرتا تھا تو ڈاکٹر بولے آپ ایک دو تین مہینہ آرام کرو کہ ابھی کام مت کرو تب انہوں لکھے فضائل اعمال کتنی حدیثیں سب ضعیف آپ کیا کرتے ہیں ان پر اعتراض کرے نا عربی میں لکھ دیتے نیچے عربی میں سندہ ضعیف اردو میں ترجمہ کرتے نہیں ایک آدمی کیا کرے انہوں تبلیغ جماعت کے امیر بنے انہوں کیا کرے نیچے کائی کو بھی لکھتے ہوئے پانچ لکھ ڈالو ویسا چھاپے ان کو امیر سے ہٹا ڈالے حضرت کرے سو کام نہیں کرے سو کام تو کرتا کیا ان کو نکال دیا تو اس طرح درود کے فائدے بہت ہیں جمعے کے دن کوئی آدمی جمعے کی نماز پڑھ لیا درود پڑھتا رہا درمیان میں دعا کرتا رہا اس کی دعا قبول ہو سکتی ہے نصیحت کا نام کہ صاحب والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا جو لوگ کے مومن مرد یا مومن مسلمان مرد مسلمان عورتوں پر کوئی الزام تہمت لگاتے ہیں ان کو بہت بڑا گناہ ہوگا تو اس لیے یہ آیت پڑھ کر ان کو سمجھانا چاہیے ایسا مت کرو جو کام نہیں کیا اس کو یہ مت کہو کہ میں کیا اور جو کام میں کیا اس کو نہیں بولنا کہ میں نہیں کیا یہ بہت بڑا گناہ ہے جی الزام ہے اور جو آدمی کے الزام لگاتا ہے اس کی سخت سزا ہے اللہ کے پاس سورہ احزاب کی آیت پڑھ کر ان کو سمجھانا چاہیے وہ اللہ کے نام ہے وللہ الاسماء الحسنا فادعوا بها اللہ کے پیارے پیارے نام ہیں وہ لے کر دعا کرو اللہ دعا قبول کرے گا ان للہ مئت اسم الا واحدا اللہ کے 100 نام ہیں یہ کم 99 نام ہیں من احصاها دخل الجنہ جو ان کو یاد کر لے گا جنت کو جائے گا یعنی ان پر عمل کرے گا اللہ معاف کرنے والا ہے ہم بھی معاف کریں کوئی غلطی ہوگی کسی سے ایسا اب وہ پانی وغیرہ میں دم کرتے قرآن کی آیتیں پڑھ کر کچھ لوگ جائز بولتے کچھ لوگ ناجائز بولتے لیکن جائز ہے یہی میں بھی سمجھتا ہوں کوئی آتے اس طرح کے پریشان حال دور ہیں اور جو ہے میں نہیں جا سکتا وہ بیمار بھی میں پر پاس نہیں آ سکتے تو ان کو پانی دم کر کے دے دیتے بھئی یہ پلا دو ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک قوم کے لوگ مسلمان ہوئے ایک بستی کے لوگ تب ان کے پاس مندر تھا بت رکھ کر پوجا کرتے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کے بعد مسلمان ہو گئے تو اللہ کے رسول نے فرمایا اس بت کو توڑ دو اور مندر کی شکل بدل دو اور جو لوگ کریں گے کام یہ پانی ہے اس میں ہاتھ دھو لو اور چھڑک دو گرمی کے دن تھے انہوں نے کہا اللہ کے رسول یہ اتنا پانی لے کر جاتے جاتے سوکھ جائے گا نا کہ مدہ بالماء پانی ملا لو جی اس میں بولے تو اس سے اللہ کے رسول پڑھ کر دیے تھے وہ دعا اس کام کے لیے تو یہ ثبوت یہ ہو سکتا
पढ़ सकते जी, जिक्र अस्कार में दरूद भी है, दरूद भी पढ़ सकते। माँ बाप, दादा दादी, नाना नानी, बीवी, बेटा बेटी, पोतरा पोतरी, नवासा नवासी, इनको छोड़कर सबको दे सकते, बशर्ते कि वो गरीब हों। उसी तरह अल्लाह के रसूल की फैमिली वाले जो है ना, सैयद जिनको बोलते हैं, उनको भी नहीं देकर हदिया देना, हदिया देना। पहले अल्लाह के रसूल के ज़माने में, खुलफाए राशिदीन के ज़माने में, अल्लाह के रसूल के ख़ानदान वालों को गरीब रहते भी ज़कात नहीं देते थे, माल गनीमत आता था ना उसमें बांट कर दे देते, बहुत पैसा आता था। अब उसके बाद वो सब ख़त्म हो गया, इसलिए कोई आले रसूल को भी ज़कात देते हैं तो जायज़ है, लेकिन तोहफा हदिया दें तो ज़्यादा सवाब मिलेगा। हाँ जी, टाइम ख़त्म हो गया, शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। माशाल्लाह बहुत सारे सवालात किए गए, अल्लाह ताला जो कुछ सुने हैं सही है, अल्लाह ताला हमारे दिलों में बैठा दे, जो सुने हैं गलत है तो अल्लाह ताला हमारे दिलों से उसको मिटा दे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।